Patients suffer with cervical radiculopathy, pain in the shoulder and the muscle weakness and numbness that travel down the arm into the hand. सर्वाइकल अब आपका जैसे स्पॉन्डिलोइटिस नहीं करती ना, वो एक्चुअली नसों की प्रॉब्लम हो रही है, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है। जैसे आपका ये वर्टिब्रास वगैरह ठीक होंगे सर्वाइकल के, ये देखो आवाज आई ना यहाँ पर, तो ये आपके ना मन के बैठे हुए हैं सारे सर्वाइकल के, तो वही एक्सरे में देखा ना जैसे आ रही है प्रॉब्लम, ये वही वजह से आ रही है ना ना ना। ये हो गया जैसे हड्डियों की कमजोरी होती है, देखो आई आवाज, ये देखो आ रही ना आवाज, वो चीज़ है। देखो जैसे आपका एक्सरे आया हुआ है, ये देखो इसमें आपको सर्वाइकल में यहाँ पर प्रॉब्लम आई है, कोई L5 में आई हुआ है, ये अपना C5 में आई हुई है, ठीक है ना। ये सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस बोलते हैं। इसमें नेक में लोअर पोर्शन में पेन आती है, उसकी वजह से क्या होता है कि आपके दोनों आर्म्स जो हैं वो सेंसलेस हो जाएंगे, काम नहीं करते, सुन्न हो जाते हैं, बेहोशी आती है इसमें, है ना। तो अभी थोड़ा बेटर लग रहा है, थोड़ा देखो अभी थोड़ा सिर ऐसे टेढ़ा मेढ़ा करके देखो, ओके ठीक है। शरीर बिल्कुल ढीला छोड़ना आपने, लो लंबे सांस छोड़ो,